टॉप 5 अमेजिंग फैक्ट जिनके बारे में जानकर आप भी कहेंगे क्या बात है सर, क्या बात है सर। नंबर 1, जर्मनी में आप जब भी कोई बोतल या कैन रिसाइकिल के लिए देते हैं तो आपको 0.25 यूरो हर बोतल के हिसाब से रिफंड कर दिया जाता है। नंबर 2, शुतुरमुर्ग का एक अंडा मुर्गी की कुल 24 अंडों के बराबर होता है और शुतुरमुर्ग के एक अंडे का वेट लगभग 3 पाउंड होता है। नंबर 3, व्हाट्सएप नाम इसलिए चुना गया क्योंकि ये सुनने में व्हाट्सएप जैसा सुनाई देता है, जिसका हिंदी मतलब होता है क्या चल रहा है बेटा। नंबर 4, दुनिया में सबसे पहले काला नमक भारत में ही बनाया गया था, जो कि काफी शुद्ध माना जाता है। नंबर 5, क्या आप जानते हैं दुनिया का लगभग 20% फ्रेश वाटर कनाडा के झीलों में पाया जाता है।